मोबाइल में तिलावत या हम्द व नात की रिंग टून लगाना, मोबाइल की रिंग टून में नात वगैरह लगाना कैसा है? मोहम्मद तस्लीम तस्लीम उख्त, ये कौन सा सीगा है भाई? इंडिया से। अच्छा, ये उख्त अलग लिखा है, रा अलग लिखा है, तो ये अख्तर था असल में। मोहम्मद तस्लीम अख्तर, इंडिया से। रिंग टून में नात लगाना तो ठीक है, लेकिन तिलावत लगाना बहरहाल बहुत सा बेअदबी है। कुरान को ऐसे जगाने के लिए इस्तेमाल करना, क्योंकि कुरान तो बराह रास्त अल्लाह का कलाम है। बेहतर है कि नात भी ना लगाएं, रिंग टून में रिंग टून ही लगाया करें तो अच्छा है।